तो इसका भी करने में क्या बुराई है, कर ही लेते हैं। पहला सर्विस ही है ना। हाँ तुम ज़्यादा काम कर, मोबाइल चेंज करना है वॉशिंग कर। ज़्यादा चला नहीं है तो गाड़ी, इसके लिए मोबिल ज़्यादा ही नहीं दिख रहा। जुम्मा का भी नहीं तो जुम्मा हम चल जबो, कोई दिक्कत ठीक हो तो पक्का एकदम जुम्मा है ना। हाँ खाना खा के उठे तो बात करा देंगे। नहीं जी शुक्रवार को बोल रहा आएगा डिप्टी। हाँ तो ये दिन, हाँ तो ये दिन नहीं वो आज लगा के 3 दिन बोल दिया लगता है शुक्रवार को आएगा। अरे कहा बोले जाना तुम ठंडवा खत्म हो गया तो मेरा यहाँ पे तो होंडा साइन का जो फर्स्ट सर्विस था उसका जो कॉस्ट आया है वो आया है 410 रुपया। 406 रुपया था मोबिल का प्राइस और 4 रुपया उसका वाशर का भी चार्ज लिया था। तो और वैसे तो लेबर चार्जेस में रहता नहीं क्योंकि फर्स्ट चार्ज फ्री रहता है, लेकिन मोबिल का प्राइस लिया जाता है।